हेलो गाइस, क्या हाल है मेरे सब दोस्तों का। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम रिंग टून कैसे डाउनलोड करें और वॉलपेपर को कैसे डाउनलोड करें, चाहे वो WWE की हो, इस्लामिक्स हो, जो भी हो, जोकर वगैरह फिल्म वगैरह की वॉलपेपर या रिंग टून सब आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो। इसके लिए आपने आ जाना है प्ले स्टोर में और यहाँ पर आपने सर्च करना है ज़िंदगी। आप स्पेलिंग दे सकते हैं ज़िंदगी। ओके गाइज, तो वॉलपेपर एंड रिंग टून। ओके गाइस, आपने इसको ओपन कर लेना है। आप इसका एक बार मेन्यू चेक कर लें। तो जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो ये लोडिंग लेगा, आपका डाटा ऑन होना चाहिए। ओके गाइस, तो अभी ये लोडिंग ले रहा है। ओके गाइस, तो इसको लोड होने देना है। उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपने कंटिन्यू, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद आपने ये दोनों टिक रहने देने हैं। उसके बाद फिर से एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आपके सामने ये लोडिंग होना शुरू हो जाएगा। तो अभी मैं आपको आगे बताता हूँ, ये लोड होने देते हैं इसको। तो अगर नेट की स्पीड बहुत बेस्ट है, बहुत ठीक है, तो ये जल्दी हो जाएगा। ओके गाइस, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। उसके बाद आपने एग्री टू ऑल पे क्लिक करना है। तो फिर से ये लोडिंग होना शुरू हो जाएगा। तो उसके बाद आपने यहाँ पे क्रॉस पे क्लिक कर देना है। ओके गाइस, इस तो क्रॉस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं 14 अगस्त के भी आ चुके हैं। ओके गाइस, तो बहुत अच्छे अच्छे वॉलपेपर हैं। पबजी के भी हैं, आप देख सकते हैं पबजी। तो बहुत अच्छे अच्छे वॉलपेपर हैं, आप सर्च भी कर सकते हैं ऊपर। आप WWE के मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। तो आपके सामने आ चुका है वॉलपेपर या रिंग टून, तो नोटिफिकेशन। ओके गाइस, तो मैं पहले आपको वॉलपेपर चेक करा देता हूँ। तो वॉलपेपर आप चेक कर सकते हैं, कितने अच्छे अच्छे वॉलपेपर आ चुके हैं आपके सामने। ठीक है, इसको आपने क्रॉस कर देना है और आप देख सकते हैं आपके सामने कितने अच्छे अच्छे आ चुके हैं। आप इसको सेट भी कर सकते हैं। सेट पर क्लिक करेंगे, वॉलपेपर और एडजस्ट कर सकते हैं। ओके, तो मैं अभी ये नहीं लगाऊंगा। उसके बाद आप इसको गैलरी में भी सेव कर सकते हैं। ओके गाइस, मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ। आपने कैसे गैलरी में, यहाँ पे आपको एक निशान नज़र आ रहा है कस्टमाइज़ का, आपने इस पर क्लिक करना है और डन पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद डाउनलोड एंड सेट के कर देना है या डाउनलोड ओनली। तो मैं डाउनलोड ओनली पे क्लिक करता हूँ। तो अलाउ कर देना, आपने जो परमिशन मांगे आप इसकी परमिशन दे देना। ओके गाइस, तो उसके बाद आपने ये डाउनलोड हो जाएगा। ओके गाइस, तो उसके बाद आपने बैक आ जाना है। तो यहाँ पे बैक आ जाना है। उसके बाद आप और भी वॉलपेपर दे सकते हैं। तो ऐड आएगी, तो ऐड को आपने क्लोज कर देना है। छोटी सी ऐप होगी, ऐड होगी, सॉरी गाइस। तो उसके बाद आपको यहाँ पे दे सकते हैं आपको और कितने वॉलपेपर मिल जाते हैं आपके गाइस। इसके अलावा आपको मैं रिंग टून भी चेक करा देता हूँ। तो आप रिंग टून देख लें। तो आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन भी आप चेक कर सकते हैं। ओके गाइस, नोटिफिकेशन बेल। ओके गाइस, उसके बाद आपको मैं कोई जोकर वगैरह के बता देता हूँ। तो आप जोकर सर्च कर लेना। ओके गाइस, तो उसके बाद वॉलपेपर आपके सामने आ जाएंगे। तो आप चाहे सेट भी कर सकते हो और डाउनलोड वगैरह भी कर सकते हैं। ओके गाइस, तो उसके बाद आपको रिंग टून भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं। उसके बाद मैं आपको इस्लामिक चेक करा देता हूँ। तो इसको भी आपने सर्च कर लेना है और इसे सर्च होने देना है। ओके गाइस, तो सर्च हो, उसके बाद आपके सामने आ चुका है रिंग टून और वॉलपेपर। आपने वॉलपेपर पर क्लिक करना है तो आपके सामने आ जाएंगे इस्लामिक्स। ओके गाइस, तो आप देख सकते हैं बिस्मिल्लाह और अल्लाह के नाम वाले वॉलपेपर, बिस्मिल्लाह वाले, खाना काबा, आज़म वसल्लम का रोज़ा मुबारक, सारे आ चुके हैं माशाल्लाह। और उसके बाद रिंग टून भी आपको मैं चेक करा देता हूँ इसमें कौन कौन सी हैं। तो इनको आप
तो इनको आप डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, आपको ऊपर साइज इनका नज़र आ रहा है 1 MB। आपने इस 1 MB पर क्लिक करना है। ओके गाइस, तो आपने सेट शेयर या जो कुछ भी करना है आप कर सकते हैं। तो आपने सेट पे क्लिक करना है। आप सेट रिंग टोन कॉन्टैक्ट नोटिफिकेशन और अलार्म पर भी क्लिक कर सकते हैं। ओके गाइस, तो उसके बाद अगर आपने गैलरी में डाउनलोड करना है तो आपको 3 डॉट नज़र आ रहे हैं, आपने उस 3 डॉट पे क्लिक करना है और डाउनलोड का ऑप्शन आ चुका है। आपने यहाँ से डाउनलोड कर लेना है तो आपकी डाउनलोड हो जाएगी। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे अच्छे वॉलपेपर हैं, हर किस्म के वॉलपेपर और रिंगटोन है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।